एवरीवन, तो तुमको मेरा दाना और इसको ले जा रहे हैं फार्म के अंदर हमारे से, और ये दाना को उठाएंगे टेक्निकल लॉरी भाई। और लेकर जा रहे हैं फार्म के अंदर। हम लोग चलते हैं फार्म के अंदर और देखते हैं मुर्गियों का बच्चे। हेलो गाइस, ये हैं बड़े बच्चे। और इधर देखिए हम आपको दिखाते हैं छोटी सी मोटरसाइकिल, एक नहीं दो मोटरसाइकिल हो गई यहाँ पर सीधा पे। और ये फार्म हमारा, इधर लगे हुए हैं बैल। और ये फीडर आने का पानी का ये ब्लॉक है। ज़्यादा लेकर आ चुके हैं दाना, और दाना का स्टॉक इधर रख रहा है। ये देखिए गाइस बच्चे, और ये लग चुका है दाने का स्टॉक। चलो कमान चलते हैं गाइस घर और करते हैं स्टार्ट।